Hi everyone, this is Ashish and you are watching E-Classes by Sid Chitelal Academy, RAT. Hello everyone. Now today we are going to read about the special products. In previous videos, you have done till exercise 5E. You also have read all the operations about algebraic expressions, addition, subtraction, multiplication and division. Now you will be proficient in all these operations. So we are talking about special products, some special identities. Meaning of an identity, यहाँ पर आपको बताया गया कि identity का meaning क्या होता है. देखिए, consider the mathematical sentence x plus 3 square is equals to x square plus 6x plus 9. On putting various values of x, you find that left hand side is equals to right hand side for all values of x. Such a mathematical sentence containing an unknown variable x which is satisfied for all values of x is called an identity. इसमें बताया गया कि अगर हम एक मैथमेटिकल सेंटेंस को कंसीडर करें x प्लस थ्री स्क्वायर इज इक्वल्स टू एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स एक्स प्लस नाइन और इसमें हम डिफरेंट टाइप्स की कोई भी वैल्यू को लेफ्ट और राइट साइड में रखेंगे तो वो हमको हर बार सेटिस्फाई करेगा. ये देख सकते हैं, एक चार्ट बना हुआ है. वन को रखा गया लेफ्ट में तो भी 16 मिला, राइट में रखा गया तो भी 16 मिला. तो एक ऐसा सेंटेंस मैथमेटिक्स का जो एक्स वेरिएबल की किसी भी वैल्यू को सेटिस्फाई कर सकता है इक्वेशन की फॉर्म में, तो उसको हम आइडेंटिटी कहते हैं. ये इसमें बताया गया. अब इसके बाद हमारा पहला हेडिंग है स्क्वायर ऑफ ए बाइनोमियल. बाइनोमियल के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ. बाइनोमियल आर द एक्सप्रेशंस विथ टू टर्म्स. अब हम देखेंगे कि जैसे ए प्लस बी या ए माइनस बी, ये बाइनोमियल है. जब इसका स्क्वायर किया जाता है तो हमको क्या मिलता है. एट फर्स्ट वी आर गोइंग टू चेक अबाउट ए प्लस बी स्क्वायर. A plus B square means we will have to multiply the binomial A plus B into the same binomial A plus B. And when we will multiply, this is the method of multiplication, and then only we will get at the last A square plus 2AB plus B square. So we can say that A plus B square, A plus B whole square is also equal to A square plus 2AB plus B square. And it can be said that we will have to learn square the first term of the binomial, that is a plus b square is equals to a square plus 2ab plus b square. So what will be the first term of the square? This will be a square. Double the product of the two terms. So we will have to double means multiply by 2, and 2 terms means a and b. So we will get 2ab. Square the second term of the binomial. So second term of the binomial means b. We will have to square it. हमको जब भी कोई terms ऐसे मिलेंगे जिसमें कोई भी binomial ऐसा मिलेगा जिसमें 2 terms available होंगे और उसका square करना होगा, तो directly we can write the square of the first term plus double of the multiplication of both the terms plus square of the last term, your second term. तो इसको हम एक आइडेंटिटी बुलाते हैं, a plus b square is equals to a square plus 2ab plus b square. इसी तरीके और भी आइडेंटिटीज़ होती हैं. चलते हैं अपने नेक्स्ट पेज पर. नाउ सी ऑन द नेक्स्ट पेज आइडेंटिटी इज रिटन. आइडेंटिटी वन, a plus b square is equals to a square plus 2ab plus b square. इसी तरीके से जब हम सेकेंड बाइनोमियल लेते हैं a minus b, and we are going to square of this binomial, so we will have to multiply this binomial by itself. So a minus b into a minus b, इसका मल्टीप्लीकेशन कैसे होता है वो यहाँ पर शो किया गया. आफ्टर मल्टीप्लीकेशन वी विल गेट this term, this is a quadrinomial, and whenever we will operate the same terms in between, minus ab and minus ba are same terms because order of the variable in the terms is not matter in as unlike term. So these two are like terms,
we will operate them and get minus 2ab. So this identity will be a minus b square is equals to a square minus 2ab plus b square. ये सेकेंड आइडेंटिटी थी हमारी a माइनस बी स्क्वायर इज इक्वल्स टू ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर. अब इसके आगे देखते हैं. इसमें बताया गया है कि अगर हमको नेगेटिव नंबर और पॉजिटिव नंबर यानी दोनों एक साथ होंगे या सब्ट्रैक्शन कोई सेंटेंस होगा उसका स्क्वायर करना है तो डायरेक्टली हम कैसे कर सकते हैं. स्क्वायर ऑफ द फर्स्ट टर्म, उसके बाद माइनस, यहाँ पर हमको मेंशन करना है क्योंकि ये माइनस का साइन था इसलिए. उसके बाद डबल द प्रोडक्ट ऑफ बोथ द टर्म्स यानी 2ab. उसके बाद लास्ट टर्म का स्क्वायर दैट मींस b का स्क्वायर. इसी तरीके से आप देख सकते हैं कि इसको रिवर्स ऑर्डर में भी हम लिख सकते हैं. कभी हमको दिया गया अगर a स्क्वायर माइनस 2ab प्लस b स्क्वायर तो उसको हम रिवर्स ऑर्डर में यूज़ कर सकते हैं a माइनस b होल स्क्वायर की फॉर्म में. अब इसमें एक बहुत अच्छी बात बताई गई है जो नेक्स्ट चैप्टर में आपको काम आएगी कि एम स्क्वायर प्लस सिक्स एम प्लस नाइन इज़ अ ट्राइनोमियल स्क्वायर. ये जो नंबर दिया गया है आपको, एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन दिया गया है, ये आपका एक तरीके से ट्राइनोमियल स्क्वायर, ये आपका ट्राइनोमियल स्क्वायर है. उसके बाद ये एक परफेक्ट स्क्वायर ट्राइनोमियल है अगर इसको हमें कन्वर्ट कर सकते हैं हम वापस से इसी चीज़ में. और ये आप अपने नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे. नेक्स्ट चैप्टर आपका होगा फैक्टराइजेशन. तो एग्जांपल वन देखिए यहाँ पर. फाइंड द फॉलोइंग प्रोडक्ट्स. वी कैन सी दैट हियर द सेम टर्म्स आर गिवन. तो इनको हम आइडेंटिटी से सॉल्व कर सकते हैं. एक्स प्लस थ्री इंटू एक्स प्लस थ्री, दैट मीन्स हम चाहें तो जो हमारा मल्टीप्लिकेशन रूल है बायनोमियल्स के लिए हम वो अप्लाई कर सकते हैं. अदरवाइज जो हमारा आइडेंटिटी रूल है उसको हम अप्लाई कर सकते हैं. सेम टर्म्स वी कैन मेक एन स्क्वायर हियर, एक्स प्लस थ्री होल स्क्वायर. दैट मीन्स वी विल हैव टू डू द स्क्वायर ऑफ द फर्स्ट टर्म दैट इज एक्स स्क्वायर. डबल द प्रोडक्ट ऑफ बोथ द टर्म्स दैट इज टू इंटू एक्स इंटू थ्री दैट इज रिटन हियर एंड प्लस स्क्वायर ऑफ द लास्ट टर्म और सेकेंड टर्म सो थ्री स्क्वायर. नाउ वी विल हैव टू सॉल्व. एक्स स्क्वायर मीन्स एक्स स्क्वायर, टू इंटू एक्स इंटू थ्री मीन्स 6x plus 3 square means 9. This is written as the rule. First term square plus 2 into first term into second term plus second term square. 3, you can see that 3 parts are given here. Second part is as same. I am going to describe you the third one. Third one is given as 3x square plus 5y square into 3x square plus 5y square. That means we will have to take the square of 3x square plus 5y square. How we will do this? First term 3x square, we have to make its square, plus 2 into first term is 3x square, into second term is 5y square. We have written this, this is all done, plus the square of the second term. So what is the second term? Second term is 5y square. So we will have to take the square of this one. Now, when we operate this whole term, that means 3 should be in square form, we will get 9. X square is also a square and we will get x to the power 4. यहाँ पर जो power 2 थी उसकी वजह से 3 जो था वो 9 हो गया. और x square की power 2 है तो power to the power means multiplication of the power. ये हमारा law of exponent था जो आपने पढ़ा था second chapter में. उसी तरीके से यहाँ पर 9x to the power 4 आ जाएगा. plus next term जो हमारा बनेगा उसको बनाने के लिए हमें 2 इंटू 3 इंटू 5, सबसे पहले अपने न्यूमेरिकल कॉफिशियंट का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, दैट विल बी 30. उसके बाद हमारा एक्स स्क्वायर है, कोई और एक्स हमारे इस टर्म में अवेलेबल नहीं है तो एक्स स्क्वायर विल रिमेन एज सेम. उसके बाद हमारा 5, उसके बाद हमारा वाई स्क्वायर है, ये भी हमारा सिंगल है इसलिए वाई स्क्वायर आ जाएगा. तो इस तरीके से हमारा सेकेंड टर्म आ गया. प्लस नाउ वी विल मूव फॉर द थर्ड टर्म. स्क्वायर ऑफ 5 दैट विल बी 25 and square of y square, that means power to the power means multiplication of both the powers and exactly we are going to get y to the power 4. So it is the answer of the third expression. SM we can do the next one. You can see the examples given here.
three examples given. In example 2, three parts are there, a minus 7, a minus 7. We will operate just like above, only the minus sign is different. So in the middle term, we will get a minus sign. This is the rule how to take the square of the binomial. Same terms we can see, same terms we can see. So it is easy to understand these examples. I am not going to describe you that. Come to the third one. Here you can see the third one. And I am going to take the first one of the third example, first part, 3m plus 1 upon 2 square. So it means first term square, that is 3m square, then plus double of the product of two terms. Yani 2 into first term we have taken 3m into 1 upon 2, that is second term, plus 1 upon 2, this is second term square. Now when we operate 3m square, we will get 9m square. 2 and 2, these two terms are cancelled. We have got here 3m, we have written it here, plus 1 upon 4. So 1 upon 2 is written here, and for the square, when we will do the square of 1, we will get 1. When we will do the square of 2, we will get 4. So this will be our final answer. As same you can see, it is done here. Now we will move to the next page. Same examples are given here, so I am not going to describe you that. Our example 4 is simplify. Simplify means we will have to take the square of the binomial, again square of the binomial, again square of the binomial, again square of the binomial. So terms are changed and a little bit tough. Thode se tough terms kar diye gaye hain. तो आपको ये याद रखना है कि ये टफ टर्म्स ज़रूर हैं, लेकिन इनको भी रूल के अकॉर्डिंग ही आप सॉल्व करेंगे तो आप एग्ज़ाम्पल 4 भी बड़े आराम से समझ जाएंगे। उसके बाद एक चीज़ ज़रूर है, उसे हमको समझनी चाहिए। उसमें लिखा है एप्लीकेशंस। देखिए यहाँ पे एप्लीकेशंस, डेफिनेटली ये भी हम स्क्वायर करके हम फॉर्म कर सकते हैं, बट एप्लीकेशन मीन्स हम इनको डायरेक्टली भी यूज़ कर सकते हैं। एक्स प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वायर मीन्स एक्स स्क्वायर प्लस टू प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वायर। और ये इसका सॉल्यूशन दिया गया है, आप देख सकते हैं कि सॉल्यूशन यहाँ पे कैसे दिया गया है। ये जो हमारी एप्लीकेशन है, ये हमको यहाँ पर काम नहीं आएगी अभी, ये हमारी एक्सरसाइज में बहुत अच्छे से हमारी काम आएगी। हमको चाहे तो हम सॉल्व भी करके देख सकते हैं, और चाहे तो हम इसको डायरेक्टली भी, जैसे आइडेंटिटीज़ होती हैं हम उनका डायरेक्टली यूज़ करके लिख सकते हैं, वैसे ही आप इसको भी डायरेक्टली लिख सकते हैं। When we will want to find x square plus 1 upon x square, that means we will have to subtract 2 from x plus 1 upon x to the whole square. Again plus term is here. When this plus changes to minus, so this minus changes to plus. Example 5 is given to you. I am going to elaborate it to you. Okay. Example 5. X plus 1 upon x is equals to 3. Find the value of x square plus 1 upon x square. So we will have to write the given term first. X plus 1 upon x is equals to 3. Now जब हमें square term चाहिए हमारे answer के लिए, value निकालनी है x square की, तो definitely इस given term का हमें square करना पड़ेगा। और given term का हम square करेंगे तो left और right side हम दोनों तरफ square करेंगे। From the left side square, we will get x square plus 2 plus 1 upon x square, and from the right side square, we will get 9. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद this 2, ये हमारा 2 जो है ये shift होकर के right hand side पे आ गया है, तो हमको value मिल गई है x square plus 1 upon x square की। 9 minus 2 करने पर हमें 7 मिल जाएगा, that means the value of x square plus 1 upon x square will be 7. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ हमने x की वैल्यू नहीं निकाली है, लेकिन डायरेक्टली किसी इक्वेशन को ले करके और सॉल्व करके हम यहाँ x की वैल्यू तक पहुँचे बिना ही x स्क्वायर प्लस 1 अपॉन x स्क्वायर की वैल्यू को बता सकते हैं। व्हेन वी विल यूज़ द गिवन दीज टू एप्लीकेशंस, जब हम इन दो एप्लीकेशन का यूज़ करेंगे तभी हम ऐसा कर पाएंगे। Now we have come here to the next page, where the second example is given to you also. X square plus 1 upon x square to the whole square is equals to 7 square. तो जब हम यहाँ पर इसको करेंगे तो दोनों साइड का स्क्वायर कर दिया गया है,
स्क्वायर करने के बाद हमको एक्स टू द पावर 4 वाला टर्म अवेलेबल हो गया, और जब इसको हमने सॉल्व किया तो ये 2 हमारा अगेन फिर यहाँ से आ गया, और अगे इसको 2 को फिर शिफ्ट करेंगे राइट हैंड साइड पे तो ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा और एक्स टू द पावर 4 की हमें वैल्यू मिल जाएगी। एक्स टू द पावर 4 प्लस 1 अपॉन एक्स टू द पावर 4 की कंबाइंड वैल्यू हमें मिल जाएगी। इसके लिए हमें कहीं भी एक्स की वैल्यू तक नहीं पहुँचना पड़ेगा। तो आप ये देख सकते हैं कि एप्लीकेशंस का यूज़ करके हम डायरेक्टली एक इक्वेशन से दूसरे एक एक्सप्रेशन की वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं अगर हमें उसका मेथड पता है तो। तो इस तरीके से आपको ये थोड़ा सा लर्न भी करना होगा, क्योंकि ये क्वेश्चंस जो हैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में अक्सर पूछ दिए जाते हैं। और एक चीज़ याद रखनी होगी, अगर हमें x की पावर 4 की जगह अब अगेन इफ़ वी नीड टू फाइंड x टू द पावर 8 प्लस 1 अपॉन x टू द पावर 8, तो उसके लिए हमें फिर से बोथ साइड स्क्वायर करके और सेम प्रोसेस जो लगाया गया है वही करना है। उसके बाद जो हमने एप्लीकेशन सीखी थी या जो हमने आइडेंटिटी पढ़ी थी उसका यूज़ कैसे होता है, ये देखिए 103 का स्क्वायर आपसे पूछा गया। 103 का स्क्वायर के लिए हम 103 और 103 को 2 टाइम्स मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, या 103 को हमने ब्रेक किया, एक बायनोमियल बनाया, बायनोमियल का स्क्वायर करने का मतलब है स्क्वायर ऑफ द फर्स्ट टर्म दैट इज़ 10,000, देन डबल द प्रोडक्ट ऑफ द टू टर्म्स, प्रोडक्ट ऑफ टू टर्म्स विल बी 300, डबल वी विल गेट 600, एंड प्लस द स्क्वायर ऑफ द लास्ट टर्म दैट इज 3, स्क्वायर इट वी विल गेट 9, फाइनली वी विल ऐड देम एंड गेट 10,609। तो देखिए मल्टीप्लाई किए बिना ही हमने यहाँ पे अपना आंसर पा लिया है, और जितना भी मल्टीप्लाई या जितना भी प्रोसीजर हमने यहाँ फॉलो किया दैट इज़ क्वाइट ईजी देन द मल्टीप्लीकेशन। अब 98 का स्क्वायर आप देखेंगे, 98 का स्क्वायर करने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, इसको ब्रेक कर लिया 100-2 और a माइनस बी की होल स्क्वायर से जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो कुछ इस तरीके का आपको मिल जाएगा आंसर। उसके बाद देखिए ये डेसिमल नंबर है, इसको भी हमने ऐसे ही ब्रेक किया हुआ है, 10.4 स्क्वायर है तो 10 प्लस 0.4 का स्क्वायर किया गया, 10 का स्क्वायर करना इजी होता है 100। उसके बाद 2ab लेते हैं यानी 2 × 10 × 0.8 करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो हमको 8 मिलेगा, और 0.4 का स्क्वायर करेंगे तो 0.16 मिलेगा। अब ये हमारे होल टर्म्स हैं तो इनको हमने ऐड कर दिया 108, और डेसिमल नंबर हमारा सिर्फ एक है 0.16, तो उसको हमने एज इट इज़ लिख दिया। फोर्थ आप खुद भी देख सकते हैं। अब ये जो सेवन्थ एग्जांपल है ये थोड़ा सा ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और मैं चाहूँगा कि आप इसको अच्छे से टाइम दे के समझ लें। एक्स स्क्वायर प्लस 1 अपॉन एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 38, फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स माइनस 1 अपॉन एक्स। अब जब हम इसकी वैल्यू फाइंड आउट करना चाहते हैं तो कैसे होगा, देखिए x माइनस 1 अपॉन एक्स स्क्वायर, अगेन देखिए यहाँ पर हमने क्वेश्चन को स्क्वायर नहीं करना है, अगर हम क्वेश्चन को जा कर के स्क्वायर करेंगे तो हमारी वैल्यू जो हो जाएगी वो एक्स स्क्वायर की जगह एक्स टू द पावर 4 में पहुँच जाएगी। हमको जो है वैल्यू चाहिए वो एक्स की चाहिए, तो हम क्या करेंगे, जो हमारा क्वेश्चन दिया गया है इसमें ये देखिए x माइनस 1 अपॉन एक्स, इसी का स्क्वायर कर लेंगे। इसका स्क्वायर करेंगे तो वैल्यूज़ जो हैं वो स्क्वायर्स में पहुंचेंगी, और स्क्वायर्स में वैल्यू जो पहुंचेंगी उसके बाद हमको मिल जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस 1 अपॉन एक्स स्क्वायर इक्वल 6 स्क्वायर, यानी एक्स स्क्वायर और 1 अपॉन एक्स स्क्वायर करने पर हमको जो मिल रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पर सॉल्व करने के बाद जो हमको मिलेगा वो मिलेगा 36, यानी इसका सॉल्यूशन 36 के बराबर है। 36 को हम 6 स्क्वायर लिख सकते हैं। उसके बाद दोनों साइड का स्क्वायर अगर हम हटा दें तो हम डायरेक्टली पहुंच जाएंगे x माइनस 1 अपॉन x की वैल्यू तक, जो कि हो जाएगी 6। सेकंड नंबर भी कुछ इसी तरीके से है, इसमें x टू द पावर 4 दिया गया, तो अब हमको ये जो वैल्यू दी गई थी इससे फिर स्क्वायर करके पावर 4 तक पहुंचना है, तो हम ये वाला टर्म पहले ले लेंगे, उसका दोनों साइड स्क्वायर कर लेंगे, दोनों साइड स्क्वायर करने के बाद ये पोजीशन आ जाएगी, ये 2 लास्ट में जा करके फिर से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, एंड अगेन वी विल गेट फाइनल वैल्यू एज x टू द पावर 4 प्लस 1 अपॉन x टू द पावर 4 दैट इज़ इक्विवेलेंट टू 1442। सो इट वाज ऑल जस्ट बिफोर 5F एक्सरसाइज 5F यू कैन सी, और ये एक्सरसाइज आपको सॉल्व करनी है, इस एक्सरसाइज को सॉल्व करिए पूरा, और जो भी प्रॉब्लम्स आपको आती हैं आस्क टू द स्कूल पोर्टल नाउ।
Okay, children, take care of yourself and your family. Bye.